जिंदगी शाम की हल्की ठंडी हवा, दिल ने कहा कुछ गरम सा हो जरा। किचन में गया मैं, प्याज को काटा, यादों के साथ कभी मिले डूबा। गरम पकोड़े दिल से बने, छुट्टी के दिन यादों में रहे। थोड़ा सा प्यार, थोड़ा मसाला, जिंदगी का स्वाद है ये निर्मला। कढ़ाई में तेल, सिजल का साउंड, दिल की भूख ने पाया अपना ग्राउंड। बारिश तो नहीं थी पर मन में बरसात, एक थाली एक चुटनी और दिल के जज्बात। छोटी छोटी खुशियाँ हर बीते में मिले, माँ के हाथों जैसा स्वाद कभी न भूले। एक पल की रेसिपी पर यादों का ट्रेजर, छोटी सी छुट्टी पर इतना सा प्लेजर। गरम पकोड़े छुट्टी के राहें, यादों के